मैं दुर्गम कठोर पहाड़, वह खिलखिलाती बहती नदी थी। ताजुब नहीं कि चली गई, हैरत है कि वह कभी मेरी थी। मेरा ठहराव शायद कभी समझी नहीं। अच्छा हुआ कि मुझ पत्थर संग वह ज़्यादा उलझी नहीं। नाचते गाते लहरों ने जाने क्या लतीफ़े छेड़े थे। दरिया से मिलने ही तो उसने पास मेरे तोड़े थे। बादलों सुन लो, रो लो तुम भी थोड़ा, सुनकर मेरी कहानी। रास्ता है दूर का उसका, बीच में कम ना पड़ जाए पानी, बीच में कम ना पड़ जाए पानी।